और मैं 6R पीछे से आएंगे। के पास भी z900 है। चलते हैं। हेलमेट लगा क्या हेलमेट लगा लग गई थी। आगे चलना आया लौटने के बाद। पीछे कर घुमा लो भाई यार तुमने देखा इसको भाई व्हीली मार रही थी यार। अबे बम्प लेके मार दी होगी। मैंने देखा था, मेरे में रिकॉर्ड हुआ है व्हीली। अमन भाई आज दोनों सादा बाइक से सीधे सुपर बाइक्स पे आ गए। भाई मेरे को तो डर लगता है इसलिए नहीं चलाता मैं, तीनों से भारी है ना। अच्छा हाँ मैं आगे मोड़ लूँ यार भाई डर लग गया। लौंडे आ रहे हैं। भाई अमन भाई इधर आओ। लंका लग गई नहीं लग गई? डर लगा नहीं लगा? डर नहीं लगेगा। हाँ भाई बच्चों कैसे बकवास क्या है भाई? हैं आवाज़ सुनना है? आप ही को देखने के लिए आए थे। अच्छा घर से आवाज़ आ रही थी बहुत जोर से। अच्छा कहाँ है घर मेरा मालूम वहाँ से घर एक किलोमीटर दूर है, वहीं पे आवाज़ आ रही थी। बहुत दूर तक जाती है आवाज़। हाँ यार ये मेरे को सही लगती है भाई, वो मुझे नहीं समझ में आती। और है हियरिंग एक बार के लिए थोड़ा संभल जाएगा भाई चलें रैप सुनोगे? भाई गियर क्या कर रहे हो? क्लच दबाओ पूरा।